ये तो सुना ही होगा कि जब वेल्डिंग हो रही होती है तो उसे नंगी आंखों से नहीं देखना चाहिए वरना आंखें खराब हो जाएंगी। पर क्या ऐसा सच में होता है? वेल्डिंग करते टाइम जो लाइट निकलती है उसे वेल्डिंग आग कहा जाता है। खासकर उसी को देखने को मना किया जाता है। उसमें से बहुत तेज लाइट निकलती है, पर अगर आप उसे देखोगे तो स्टार्टिंग में आपको ऐसा कुछ फील नहीं होगा कि आपकी आंखें डैमेज हो रही हैं। पहले तो बस थोड़ा सा कम दिखेगा, लेकिन कुछ घंटों में आपकी आंखों में स्वेलिंग आ जाएगी और दर्द शुरू हो जाएगा, जिससे आंख पर भी बुरा असर पड़ सकता है।